एक प्यारे जंगल में रहती थी पीली चिड़िया। वो रोज गुनगुनाती, लालू पालू। एक दिन उसने देखा एक हाथी बार बार छींक रहा था। आ आ छींकू। पीली चिड़िया बोली, हाथी भैया नाक में क्या है? हाथी बोला, मुझे काली मिर्च सूंघ ली। पीली चिड़िया ने सोचा, उसने पंखों से हवा की, पानी छिड़का, लेकिन हाथी फिर छींक पड़ा, छींक। और पीली चिड़िया उड़ गई, पुर्र। सब जानवर हंस पड़े। हाथी बोला, अब ठीक हूँ। पीली चिड़िया बोली, छींक भी दोस्ती करा देती है।